हाँ तो भाई लोग ये देखिए चिंपू ये इन सब का सामान चुरा कर भाग रहा होता है। तभी देखिए क्या होता है, ये जूते को यहाँ पर रख देता है और यहाँ पर एक ड्राम में इस पाइप को लेकर इसके अंदर चला जाता है और अपने पाइप को मुंह में लगा लेता है। और कुर्सी पर बैठे इस आदमी ने इसको देख लिया, तभी उन लोग आप वापस यहाँ पर आ जाते हैं और यहाँ पर देखते हैं जूता यहाँ पर है। तो इससे पूछते हैं अरे भाई कहाँ गया इससे, तो ये बताता है रुक बैठो तुम लोग यहीं पर। तब ये सब सारे यहाँ पर बैठ जाते हैं और इसको बताता है रुक जाओ, अब इसमें पाइप में इस कचरा को डालता हूँ, तब लोग तुम लोग देखना इस बाल्टी में देखो, तुम लोग देखो वहाँ पर निकल गया चिंपू। और इन लोगों ने उस चिंपू को पकड़ लेता है और आदमी खुश हो जाता है ये वाला।